हेलो एवरीवन, आज एक्चुअली हम जा रहे हैं वाटरफॉल्स। आज फिर से हम शार्लेट से 2 घंटे की दूरी पर पहाड़ों के अंदर आ चुके हैं। हम देख सकते हो आप लोग साइड में सारे पेड़ आ रहे हैं, तो होपफुली वो जगह अच्छी होगी। हम पहली बार जा रहे हैं वहाँ पर। और अब 1.5 घंटा ड्राइव करने के बाद हमने यहाँ एक ब्रेक लिया। एक व्यू पॉइंट है यहाँ पर, इसको ब्राउन माउंटेन व्यू बोलते हैं, बट इट लुक्स ग्रीन एनीवेज। देखते हैं क्या माहौल बना हुआ है यहाँ पर। Now let's do some photography. मोनिका का ऑल टाइम फेवरेट टास्क जो मुझे करना पड़ता है। मिशी, कैसा लग रहा है आपको पहाड़ों में पहुंचकर? है मिशी, उधर देखो, वो देखो, वो क्या, वो देखो उधर उस साइड। क्या ये आदमी यहाँ से कूदने की भी रख रखा है। ये तो पूरा एकदम वो बना पड़ा। वो कौन सी मूवी थी? जोश ईगल वाला। ईगल गैंग के लोग हैं यहाँ पर। बोला था ना बिच्छू लोग को ईगल गैंग का एरिया में पाँव नहीं रखने का। ईगल गैंग, बिच्छू गैंग सभी इकट्ठे हो गए। कौन से गैंग के मेंबर हो? ये मछली गैंग बनाएंगे हम। बहुत गर्मी हो रही है अब तो। Now we are proceeding towards our original destination. Hey मिशी, देखो मिशी। और अब हमने अपनी गाड़ी को पार्क कर दिया फाइनली। इतनी मुश्किल से एक जगह मिली, क्योंकि यहाँ पार्किंग करने की जगह तो है नहीं ज़्यादा। तो जैसे कि देख रहे हैं गाड़ियाँ, हाँ खाने का डब्बा ले चलो, वहीं खाएंगे। Trapped inside this spell. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. बेबीज। वाटरफॉल में जाएगा मिशी, ये पानी में डुबकी मारेंगे। ओ क्या हो गया? I can feel it. अब फॉल तक जाने के लिए हमें 1/2 माइल का वॉक करना पड़ेगा। लास्ट टाइम भी तुमने ऐसा किया था ना सुलभ। इसको सुलभ नीचे देखते चलो। देखो देखने के लिए तो नीचे से जाना पड़ेगा। और ये है वो वाटरफॉल जिसको देखने के लिए हम इतनी दूर से आए हुए हैं। यहाँ पे नेचुरल बाथटब बना हुआ है। मिशी क्या देखता है? अब मिशी रोने लग गए यहाँ पर आकर, तो उसको मैं वापस गाड़ी पे लेके जाना पड़ रहा है।